हेलो। तू वादा केले रहला फोन कर भाई 11 बजे। दोपहर के 3 बज गए, अब इन तक तार फोन नहीं आल। हम इन करी तो फोन। हमार जान, हम सच में तुम्हें फोन करे वाला रानी है। हम जैसे फ्री होती वैसे तुम्हें तुरंत फोन करती। यही मालिक हाथ रहनी है। लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप वर्क नहीं करे चाहिए। हम अब भी काम करता नहीं है, फिर भी आके तुमसे बात करे थी ना। बात करे थी मतलब? अच्छा ठीक बा, वो गलती के लिए सॉरी। उससे का होला? बतावा फिर और का कर सकीला। वीडियो कॉल करे थी, उठावा। ठीक बा।